खांसी जुकाम नजला कब्ज कभी गारंटी के कोई दिक्कत हो फेफड़े का इन्फेक्शन हो सही बात ठीक है। राम राम जी सारा और सबकी से उम्मीद कर आप सब भी ठीक हो गए, हम भी ठीक हैं। और गाम तो काट दो दी राम जी ना गाम काजू भी जा लिया है ड्यूटी पे। और काजू के पास पान हो रहे हैं, मेरी माता शरीफ लिकड़ी है बैर गाम मत। और मैं काटूँ झाड़ू तो ये देखो ये झाड़ू अपनी रही और इतनी तेज़ बाल आज कम है, बाल आज इतनी को नहीं है, बाकी तेज़ हवा थी आज तो कम है। फिर पत्ते पत्ते खिंड रहे रहे इतना बाल तेज़ थी। ये बस झाड़ू कर दी फिर रोटी पाऊँगी। काजू के पान हो रहे फिर मिलवा देंगे उन तभी। ये देखो सारे कोई पत्ते पत्ते खिंड विंड हो रहे हैं। ये मैं काट लेगा झाड़ू और गाम ने बैर काटी नहीं है इब्बा, क्योंकि जच्चा है कच्ची भी आई है तो जच्चा ने कौन इतनी तो इब्बा तरपाल गे रखे हमने। थोड़ी देर में और सुथरा गाम लेकर जगह ना तो फिर काट देंगे इब्बा तो वहाँ क्या ना तो ठीक है। हाँ नो रहे काजू के पापा भी फिर मिलवाऊंगे अभी आ लिए हैं। काजू के पापा भी ड्यूटी पता पेटी ले रहा है तो ये चीज़ ले रहा है। राम राम जी केम छो दो ये गेला गेट खुल दे आज ये न बिरानी के मुका रह रही है गेट खुल गया तो पेटी में गुड़ लिया गौ माता खतर सही है। और थैली में थैली मूंग। अच्छा मूंग ये भी गौ माता देनी है ना। अच्छा खान पी लाए पड़ गई पड़ गई मैंने अभी एक बार रखी रोटी पोती गर्मा गर्मा खा लेंगे। आड़ा बेर के कपड़े थोड़े से गेला रोज के हाथ कोई दूध देंगे। चल ठीक है तो खाना खा लियो। गौ माता हमने बाहर काढ़ी को नहीं क्योंकि ठंड है जी काढ़ी नहीं मन आई गाम सा आया कौन थोड़ा खाया लेते बचड़ी भीतर कम बची है जाता है तो ठीक है। मैं रोटी पोती फिर खा लें रोटी गर्मा गर्म टहले किंग जा मैं गोटा नु आ गया न्योंदा रे न्योंदा भी खाऊंगा। हाँ पहले न्योंदा खाइए पहले न्योंदा हाँ पहले जिमन जाइए ना ना बुढ़िया भी जमा दूंगा बुढ़िया ने और जुन सिगा ने गोटा नु आ गया ना पहले खान जाइए बाद में ना ब्याह लग जाना है ना सगुन में ना पहला खान जाइए फिर उनको जाइए ठीक है। हाँ ठीक है एक पथ दो काज ठीक है मम भी खा लो अपना खाना दे दी भाई रोटी तो तेरे आगे है जाइब की गई। ओहो मेरी आंगली अड़ रही थी मैं भी घूमा दिखता नहीं शेर सिंह के ठीक है भाई खा लिया तुम भी खाना। मेरी माता श्री ने लिया खा सुना दे माता मजा आया रोटी खाए गर्मा गर्म नहीं खा लिया होगा खाना मजा आया ताती ताती सही है ठीक है। गाम का एंजॉय ले सो जाता अभी खाना खा लाए हैं। काजू के पापा तो गए ब्याह में जिमन वो थोड़े बस बस करेगा तो आप अपनी घर बस बस कराएंगे ठीक है। हम भी क्यों कमरे वहाँ तो आपा ने भी यार बाकी है नहीं ब्याह के खाने था तो ये एकदम बढ़िया देसी खाना हुआ। चूल्हे पे बनाई रोटी आलू गाजर मटर की आपा ने बना रखी सब्जी ये देखो लासी का गिलास ये सब चीज़ थोड़ा पावे भी को नहीं ठीक है। नहीं तो खाना खा ले आप सब भी खा लो टेम हो रहा है टेम तो 10:30 हो गए घने लेट हो रहे ठीक है तो खाना खा ले उसके बाद मिलाएंगे। आज तो उखड़ में मूसड़ चल रहा है की बात से आज की बनाने की तैयारी है बाजरे का घास हाँ क्या बात है आज बाजरे का घास खाऊंगी तुमने लाड़ी तैयार दूंगी फिर कूट दूंगी। हाँ 4 बजे आंटी टेक जाए हाँ। रोटी पोनी ना सब्जी बनानी अरे यो सुख है सारा गुण बाबा जरा खा ले और जा उनकी भरती मैं नहीं खाऊं बाजरे का घास और खुरचन तो वायु राज्य हो खाओ है खुरचन राज्य वह पे नहीं वह खुरचन राज्य खा खुरचना बता कोई मेरी खुरचन आ गई बिस्कुट से खाऊंगी और बाजरे का घास खाती नहीं है ना तो वहाँ बना दिया एक आंटी में सारा खून राज्य सही की भी खावा बार राज्य होगा नहीं बिल्कुल आज मैंने सोचा महज बनाओगे बाजरे का घास और बाजरे का चून पीसना कर रखा है फिर बाजरे का चून पीसूंगी फिर एक टाइम बाजरे की रोटी थारा समट से भी तर मैं नहीं ठीक है आराम तो मार लिए चोटी कदे सारा हंगाट दिखा दे हंगा जान है हाँ फिर उखड़ तो बाहर काट दे सारा बाजरा ने दूध चूरमे खा रखे हैं पिज्जा बर्गर थोड़ी खा रखे हैं सही है पिज्जा बर्गर खाने जो में बाजरा कौन खाते वो कुट दे नहीं कुटा क्यों कर जानने को नहीं हाँ ये मुसड़े को ना उठन पे
जान तो कोनी सही। ये भी जानदार आदमी जिन्ना देसी घर का खाना खा रखा है वो पूछ सके है। बिल्कुल इबू ने कोई मन बाजरा अच्छा को लगदा अच्छा क्यों कर लागा वो अच्छा लगन खातर कूटना पड़े मेहनत करनी पड़े। हाँ। वो शरीर में जान नहीं उनके ठीक बात। कि जबर चूज की उनकी जान है नहीं। ठीक तो ठीक ठीक है नहीं बाजरा खाया करो चाइनीज खाना खावे। चाइनीज ना खाया करो देसी खाना खाया हाँ। करो और शरीर न बचा लो नहीं बीमार हो जाओ कभी खत्म हो जाए शरीर है नहीं। सही। अच्छा खाओ अच्छा बनाओ अच्छा पहरो अच्छा रहो हाँ बचो बूढ़े उस चीज़ तक कड़े नहीं जहाँ पर दूध कपड़ोगे अभी नहा लिए हाँ ये पापा भी और वे अपने धो दिए कपड़े वे सूखने लग रहे तो वे सूखे कपड़े हाथ को ही धो दिए थे। अरे नहा लिए चाय पीऊँ ना चाय बाद में पीऊँगी क्योंकि काजू के पापा ही आए नहीं है बाद में बना काजू पापा भी नहीं आए दादी भी नहीं आई तो वह दादी पैर बैठी है तो ये मैं बाजरा कुटूँगी जो कि अपन है बाजरा की लाड़ी तय रखी तो आरा ला दूँ और बाजरा कूट लूँ उसके बाद चाय पीवेंगे फिर आज काम तो जल्दी बन जाए क्योंकि बाजरा बनेगा तो मैं जल्दी जल्दी छेद लूँ बाजरे ने ठीक है फिर मिलेंगे। बाजरा रंधन लग रहा है मेरा भी ये देखो अरे बाजरा रंध कर जो बाजरे का रंध्या भारे का रंध्या बाजरा खावा नहीं क्या कहने जो चूल्हे पर रंध्या मतलब वार के मेरे शहर वाले भी बना बेचारे के करें पर जो टेस्ट हारे में रहते हुए बाजरे का आवा नहीं आंदा ही कौन है नहीं तो बन ला रहा है हम जावा एक बार खेत में क्योंकि थोड़ा खाल समय रहे कि उस खाल में जोड़ूंगा है ना वो प्लाटी में काट कर गिर करना है तो मैं इसके पापा का जो जावा खेत में बाजरा रंध देगा इब अपना रंध्या पाऊंगा क्योंकि करड़ा हो रहा है इब लगन वाली कोई दिक्कत ना है देख इब ना लग गई तो ठीक है हम खेत में जावा हाँ फिर मिलेंगे। देखो चल पड़े खेत में जो खड़ काड़ूंगा काटना है नहीं वो काट खाऊंगे मैंने अपनी पल्ली ले ली अरे खेत में मिलांगे अभी अपनी बरसम तैयार हो रही है जनवरी में लगेगा बड्डा तो पहले ही लग जाएगा तरक्की कर गया जसबीर मैंने सोची मैंने नो गई थी अपने दर्शक हम दिसंबर में बड्डा लाए हैं फिर तू जनवरी में लाने की थी बड्डा पर तू दिसंबर में लगा देगा बड्डा बड्डा नहीं को 10 दिन में ना 10 दिन मैं इस तरह रोकफोर्ड पे आने लग रहा रोकफोर्ड पे हूं वो कौन सी रोकफोर्ड देसी भी नहीं अच्छा दारू हां मना के यार रोकफोर्ड के है रोकफोर्ड दारू अंग्रेज कांच की शीशी है पूरी बड़ी देख ले मान तो हमारी बरसम भी दारू पीवे है चाला नहीं है असर होगा मैं सिया का जैसे 2 दिन इन खड़ी हो गए से लात मार देगी वावी ने पाटा दिया वो अपन की बाल्टी ढाला था सही है और जसवीर बढ़िया फिर तो सही है बरसम सही होगी कल ना खांड समार लिया रुक जी कल ना हमारा मन कह दिया मेरा गण करते ही चोन प्रास बना देंगे 2 दिन अच्छा भाई चवन प्रास बना रहा है जसबीर जिन्हें भी लेना हो जड्डे में नजला खांसी जुकाम कति दूर खांसी जुकाम नजला हां कब्ज हां कति गारंटी के तो कोई दिक्कत हो फेफड़िया का इन्फेक्शन हो सही बात ठीक है हां चवन प्रास बहुत बढ़िया क्योंकि हमने तो आजमाया होया है प्रास है हां और कोई बच्चा सर्दी में बीमार होता हो उसमें डॉक्टर की जरूरत और फिर दूसरी बात है मतलब कोई में उसी अंग्रेजी में कि में भी नहीं है अपनी देसी जड़ी बूटियां तैयार हो घर की देसी जड़ी बूटी 20 से 25 प्रकार की मैं खुद लिया करो अपना हाथ पाड़ के हाँ भाई जिन्हें भी लेना हो संपर्क कर लियो बहुत बढ़िया है बहुत बेगा है इसका बहुत दूर दूर तक जावा ऐसी बात नहीं है बाकी जड्डे में एकदम नजला बहुत बढ़िया रिजल्ट है हाँ ना सही है भाई संपर्क कर लियो जिन्हें भी लेना हो तो कमेंट कर दियो गेहूँ देख लो अपने ये आ गया अपने गेहूँ खेत में पहुंच गया भाई उतर लिया ये अपना 1.5 किला गेहूँ आगा न्यारा ही दिखा है हरियाली से जो जितने में कोई हरियाली दिखा नहीं अपने गेहूँ है जसबीर नहीं बेसी बोई है नहीं सब नहीं बे बोई है क्या कुछ भी रखा है हरियाली वो भी आगे हो रहे हैं चलो जी बाकी हो जाएंगे सब लाग रहे हैं बोन और हमारे घर तो है नहीं जी पानी दे दिया और परे कर दी अगे उरे तो जीरी आड़ा है नहीं मानर तो जीरी काटन लाग रहे हैं बीबी कल आ माइन मनोज तो मैं देख मनोज भाई मार पड़े करती ये गेता कर मार दो उरे ढीले बाण खातर नहीं और पड़े तो फिर बोने खातर हुआ है क्यों मैं और दे दी कोर पानी दे दिया और दे दी और तो देख लो भाई क्यों बढ़िया है नहीं ठीक जाम रही है पास्ता देख लो आप सब और कई बोर के हमने सुपर सीडर है बाकी ठीक है बढ़िया जाम रहे हैं भगवान सुख शांति रखो बढ़िया रहे बढ़िया है
अब हम अपना जो काम है नहीं वो काम कर लिया, जो खल में तड़ंगा काटना है फिर बात करांगे, नहीं तो लेट हो जावांगे। कोई राय आपकी? कोई राय नहीं है नहीं कोई? काम करेंगे। हाँ जुट के जो स्वेटर पहन रहा नहीं ना, फका गर्मी लगे कसी चलाओगा भला? और कसी तो ले आया ही नहीं मैं। चल ले आ हूँ मैं, तू चढ़ा इतना। मतलब देख ये लक्षण है, कसी लाए हो तो मैंने वीडियो बना ली तो पता लग गया। देख कितनी स्पीड कर रहा है, वाह जी वाह, दिन छप गया है गति और डील में डील। सही है, इसे हैं हमारे घर के सदस्य। देख दे रो ठीक है, इतना मैं अपना हाथा तक लाए और क्या करा भी लिया होगा इतना कसी। ये बोली काटनी है बिखाड़ में आ गया पानी, क्योंकि पौन ने गेहूँ में पानी दिया था, गेहूँ में कोर दे दी पौन ने तो। और बाकी मारा में भी आई जाएगी नहर पे देवा, हम भी कोर के तो हो रही हैं। फिर ये जो अड़ंगा है नी काट के बैर गिर दिया, ये काटनी है 4 बोड़ी है तो गदगद काट देवा। ठीक है, बन गया अपना खेत का काम। अरे बापा ले चल दे जमान तेरा गाम टेम बता दिया अंधेरा इतना हो गया। टेम तो 6:11 बजे 6 बजे नू ला ले, 6:15 ले लो, 6:11 हो रही है। ठीक है, 6:30 बजे तो हम चिड़िया में तो घर आ जा रहे, जब भी इतना अंधेरा को नहीं होता नहीं पर ही अंधेरा होने लग गया। ठीक है जी, घर आए जावा घर मिलांगे। ठीक है, पिंचूर थम बना रहे छोले और के बना रहे? आलू छोले और रोटी। मां बाजरा बना रहे, जाडे में बाजरा सब ताक है, सबसे बेस्ट है बाजरा। सारी सब्जियां तो ऊपर सब कुछ। ये अपना बाजरा बनकर हो गया है रेडी। ये दूध की लुटिया दरी है, दूध गल गल के सारे खावेंगे। काजू के पापा नाच खाए ब्याह में छी मंगा दूँ, वो मसाले वाला खाना खाए तो भूख नहीं लगी। मेरी माँ दिया मैं और काजू गल का खाओगे। यू पिंचू का गल दिया तो इब हम खाने में बाजरा और तड़की तो और भी बढ़िया लग गया। जो बासी खावा वो और भी बढ़िया लग गया। तो बाजरा खाने में भूख लग रही है।